एबे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान पक्षर बड़ खबर सामना आसी तो पाणीपाग जनित सूचना सामना आसी वर्तमान सूचना मिली राज्य में 2 सप्ताह प्रबल वर्षा होवार संभावना रही है। जिला को अधिक मात्रा पवन घड़घड़ी सहित आज 7 जिला को वार्निंग जारी होती वीडियो संपूर्ण अपडेट पाइपर। पूर्व आपको अनुरोध वीडियो गोटे लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर ऑन कर याफळे पाणीपाग जनित विशेष सूचना आम चैनल रे पाइपर। चलंतु लेट नगरी खबर पर नजर पकाइबा। सूचना अनुसार राज्य आसंता 2 सप्ताह अधिक वर्षा हेबार प्रथम सप्ताह उपकूल पश्चिम और उत्तर ओडिशा रे अधिक वर्षा हेबो किंतु दक्षिण ओडिशा रे वर्षा स्वाभाविक कम रहिबो। 29 तारिख रे उत्तर बंगोपसागर लघुचाप सृष्टि हेबो यह घनीभूत हेबा सह पश्चिम आड़क मुहाई। 26 तारिख रे मौसम ट्रैप पूर्व भाग रे पश्चिम और उत्तर घूर्णबलय सृष्टि हेबो। 23 तारिख रे यह गुजरात ऊपर रहिबो 48 घंटा भितर यह मौसम ट्रैप मिसि जिवो। 30 तारिख उत्तर बंगोपसागर रे लघुचाप क्षेत्र सृष्टि हेबो। पुणी भारत रे महासागर रे मेंडेल जूलियन ऑसिलेशन रहिछि यह सक्रिय हेले बंगोपसागरीय मौसमी शाखा अधिक सक्रिय हेबो। आसंता 2 सप्ताह ओडिशा समेत छत्तीसगढ़ और झारखंड रे वर्षा लागि रहबो बोली डॉक्टर पशुपाल को आकलन करछंती। उपकूल ओडिशा रे 25, 27, 29 और 30 तारिख रे मध्यम धरणर वर्षा हेबो। उत्तर अभ्यंतर 26 और 27 तारिख रे भारी वर्षा होई पारे। राजधानी रे शनिवार अपराह्न 4टा जाय पाग सुखिला रहबो बोली डॉक्टर पशुपाल को कहछंती। आगको वर्षा थिबार धानर शेष सार प्रयोग करिवा को से परामर्श देछंती। आज संबलपुर, ढेंकानाल, अनुगुल, सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा, देवगढ़ और केन्दुझर जिल्ला किछि स्थान रे प्रबल वर्षा होई पारे। उपकूल ओडिशा और अभ्यंतर ओडिशा रे विभिन्न स्थान रे अधिक वर्षा संभावना अछि। 25 तारिख रे सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा, बरगढ़, संबलपुर, देवगढ़ और केन्दुझर रे भारी वर्षा संभावना अछि। 26 तारिख रे सुंदरगढ़, केन्दुझर और मयूरभंज रे विभिन्न स्थान रे 70 से 110 मिलीमीटर वर्षा होइछि। एही परि पाणीपाग जनित विशेषज्ञ पामे आम सहित एहि भाबरे जोडी रहंतु। आपण माने आ वीडियो केउ जिल्ला देखुछन्ती कमेंट माध्यम जणांतु। ता पूर्व आपनको अनुरोध वीडियो गोटे लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर के बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर ऑन करंतु। देखाबा आ एक लेटेस्ट मुख्य खबर सहित ब्यूरो रिपोर्ट स्वागत टीवी।